दोस्तों आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर है, खुशबू भी बहुत अच्छी है। बलोच। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज दोस्तों मैं बाज़ार से लकड़ियाँ लेके आया हूँ। दोस्तों आज मैं एक ख़ास डिश बनाने वाला हूँ। दोस्तों ये हम लोग का ग्रिल है। अब इसमें हम लोग कोयला तैयार करेंगे। आज हम लोग बनाएंगे मटन चाप और हम लोगों ने खाली इस पे सुर्ख मिर्ची और नमक डाला है। अब हम लोग इसे 1 घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। दोस्तों जब तक गोश्त मैरिनेट हो और कोयला तैयार हो तब तक मैं आपको खास इंसान से मिलाऊं। ये देखिए मेरा चुन्नू मुन्नू प्यारा मोहम्मद सिनाम भाई। जब तक कोयला तैयार हो हम लोग चाय भी बना लें। दोस्तों हमारी चाय रेडी हो गई है। अभी हम लोग चाय कप में डालेंगे और देखेंगे चाय कैसी बनी है। इंशाल्लाह चाय ज़बरदस्त बनी होगी। दोस्तों घर में जो पकौड़े बन रहे थे वो भी तैयार हो गए, हमारी चाय भी तैयार हो गई। अभी भी हम लोग चांपे भी बनाएंगे। दोस्तों हम लोगों का कोयला बेहतरीन तरीके से बन गया है, आप देख सकते हैं यहाँ से। अभी हम लोग बनाएंगे चांप। अभी हम लोग ये रखेंगे ग्रिल। दोस्तों अभी हम लोग चांप ग्रिल पे रखेंगे। आपको एक बात कहना भूल गया, आज फातिमा का बर्थडे है, इसी वजह से मैंने फातिमा के लिए सब कुछ किया है। अभी दोस्तों हम लोग ग्रिल को बंद करेंगे ताकि ये बेहतरीन पके। दोस्तों जब तक ग्रिल तैयार हो तब तक हम लोग पौधों को पानी दें।
हमारी चाम तैयार हो गई, आप देख सकते हैं। लजीज बनी है दोस्तों। आप भी दोस्तों घर में ट्राई करें, इंशाल्लाह आपकी भी बहुत बेहतरीन बनेगी और लजीज। तो हमारी वीडियो को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक लिए